નેપાળમાં હિંસા બાદ વચગાળાની સરકાર તો બની ગઈ પરંતુ નેપાળમાં હિંસાની અસર સુરતના કાપડ ઉદ્યોગ પર થઈ છે કાપડના વેપારીઓનું સો કરોડનું પેમેન્ટ અટક્યું છે દર વર્ષે સુરતના કાપડ બજાર સાથે નેપાળનો બસ્સો કરોડનો વેપાર છે દિવાળી પહેલાં જ પેમેન્ટ અટકાવતા સુરતના વેપારીઓની કફોડી સ્થિતિ બની છે જોકે સ્થિતિ સામાન્ય થયા બાદ બધું પહેલાંની જેમ થાય તેવી આશા છે व्यापार में मूलतः कपड़े में हमारे सूरत से साड़ी सूट और गारमेंट के फैब्रिक जाते हैं क्योंकि वहां पे भी गारमेंट की बहुत सारी सिलाई मशीनें लगी हुई है अन्य भी छुटपुट छुटपुट कपड़े जाते हैं लेकिन मूलतः तीन तरह के कपड़े जाते हैं दो सौ करोड़ के जो सालाना कपड़ा जाता है उसमें लगभग सौ करोड़ का पेमेंट हमारे सूरत के व्यापारियों का नेपाल में अटका हुआ है व्यापारियों तो पे इधर पेमेंट दिवाली सामने है बहुत प्रेशर है हम ये चाहते हैं कि जल्दी स्थितियां सामान्य हो हमारे कई व्यापारी वहां कुछ ज्यादा पैनिक है जिनको ज्यादा पेमेंट का प्रेशर है संपर्क करने की कोशिश करिए लेकिन अधिकतर व्यापारी व्यापारी के रिश्ते मजबूत होने की वजह से कई पेमेंट के लिए तकादा नहीं भी करते हैं किंतु हमें यही चाहते हैं कि स्थितियां जल्दी सामान्य हो और लोगों का पेमेंट जल्द से जल्द रिलीज हो जिससे व्यापार का साइकिल तुरंत वापस पुनः चालू